Morning students, we discussed about various indicators that help us to know whether a substance is acidic or basic in nature. So regarding that, one question is there. I ask you to rate it. Now anyone who can discuss the answer, raise your hands if you know. Ma'am, should yes. I give the answer? Yes, Mac. Ma'am, in distilled water, the red litmus paper will not change its color. It will not change its color in acidic solution also, but in a basic solution, it will turn to blue. Yeah, so in this way, you will identify which one is basic. Now, what about other two? Aapko usme se bhi to distinguish karna, which one is distilled water and which one is acidic. Then, how will you do that? Can anyone else tell? Ma'am, may I? Yes. I will. We can identify the content in each test tube using red litmus paper. This red litmus paper. This can be done by take one litmus paper. Put the three solutions in the test tubes, which are poured separately. The solution which turns red litmus to blue contains basic solution, and now divide the formed blue litmus paper into two parts. The solution from the test tube which turns blue litmus paper to red, it will be acidic solution. The solution of the test tube which do not change either red or blue litmus paper contain water. Yeah, good. So that is because if you are given with red litmus paper, but yesterday also I told you this thing that litmus changes its color in acidic or basic medium, or रेड एंड ब्लू लिटमस पेपर या लिटमस सॉल्यूशंस बनाए ही उनको उनमें एसिड और बेस ऐड करके. तो यू आर गिवन विद रेड लिटमस पेपर और सॉल्यूशन व्हाटएवर, इफ यू विल ऐड इट इनटू अ बेसिक सॉल्यूशन, इट विल ऑब्वियसली बी टर्न्ड इनटू ब्लू. अब उस ब्लू सॉल्यूशन या ब्लू लिटमस पेपर को थोड़ा सा ड्राई करने के बाद आप यूज कर सकते हो टू चेक फर्दर. तो अब आपके पास वो एक ब्लू लिटमस पेपर हो गया. तो नाउ दिस ब्लू लिटमस पेपर कैन बी यूज टू चेक द other two solutions which are left with na, jo aapko pehle detect nahi hue. Now the solution in which this blue litmus will turn to red will be an acid, and jisme ye change nahi hoga, that will be a distilled water, because ab aapke paas ye do hi options bachi thi. Clear? So in this way you can use just one solution or paper to detect all these three in this way. So about indicators we had already discussed. Next topic is properties of acids and bases. How do acids and base, first property hai beta, ek to important the acids and bases. Humne kal jo general properties ki thi, according to that acids are sour to taste and bases are bitter, but that is not the main property of acids and bases. मेन प्रॉपर्टी जो है अभी आपको आगे केमिकली किस तरह से हम प्रूव करेंगे कि विच सब्सटेंसेस आर एसिडिक एंड विच आर बेसिस. तो एक तो हमने केमिकली इंडिकेटर्स के साथ किया था, जो इंडिकेटर कलर रिस्पेक्टिव आएंगे एसिड्स एंड बेसिस के. उसके अलावा भी कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज हैं विच कैन मेक अ डिफ्रेंसिएशन बिटवीन एसिड्स एंड बेस. और you can, if you don't have indicators with you in lab, if it is asked to prove whether it is an acid or base, so we can also go through these kind of reactions na. So first one is, how do acids and bases react with metals? You know that these are shiny hard solids in form of iron, copper, silver, gold, but out of these metals, not all metals react with acids or bases. Few metals which are reactive एसिड्स के साथ तो काफी मेटल्स हैं जो रिएक्ट करते हैं, बट
bases do not react with each and every metal. There are only a few metals which react with bases, but with acids, variety of metals are there. Like metal reactivity series जो आपने किया है उसमें से सिर्फ आप देखो तो copper, silver, mercury, gold इन metals को छोड़ के बाकी जितने भी metals हैं they generally react with acids. So there is an activity. In this activity, you just see the apparatus here. Zinc granules. Just wait a minute. Zinc granules होते हैं zinc के छोटे-छोटे pieces. These are placed in this test tube, and dilute sulfuric acid or dilute hydrochloric acid. Any of these two acids can be used. And acid is added to these zinc granules. और apparatus को इस तरह से हमने इस पे एक cork लगाया. Cork में ये delivery tube है. And through this delivery tube, जो भी यहाँ पे reaction होगा, उसमें अगर कोई gas evolve होती है, then that gas passes through this delivery tube into this container, which contains soap solution. Actually, soap solution is kept here because soap solutions mein bubbles easily form hote hain. When this gas evolved is passes through this solution, it forms bubbles, and these bubbles when they you can say move upward in air, and we can easily test them. Usko ek candle se ya matchstick se burst karna hai apne bubbles ko, and if these bubbles are bursting with a pop sound, then this test indicates the presence of hydrogen gas. It's a very important test. Whenever hydrogen gas is released in a particular reaction, we can test it by passing the gas through soap solution, and soap solution help to form large amount of bubbles of hydrogen gas. And when these bubbles are burnt with a candle or a matchstick, the hydrogen gas is actually highly inflammable gas, and it burns with the pop sound. मतलब जैसे आपने अगर कभी घर में popcorns बनाए हों तो एक pop sound सी आती है when they burst out ना, जब वो मतलब bake होते हैं. तो similar sound थोड़ी सी मतलब एक आपको resemblance बता रही हूँ. That kind of pop sound is observed when hydrogen gas is burnt in these form of bubbles. But बहुत large amount में अगर hydrogen gas को burn करते हो तो बहुत बड़ा explosion भी होता है. So this experiment actually you can say done with precaution, because अगर बहुत fast हो जाती है somewhat, अगर आप dilute की जगह थोड़ा सा ज़्यादा amount में मतलब concentrated acid use कर लो तो थोड़ा ज़्यादा amount में hydrogen release हो सकती है. In that case it will be like तो precautions must be followed. So hydrogen gas is the gas which burns with a pop sound. So this test shows that hydrogen gas is released when metals are treated with acids. So reason क्या है? Metals are those which are more reactive. They displace hydrogen from acid solutions. तो acid मैंने आपको कल भी बताया था. Acids are those substances chemically which has hydrogen ions, जिनके अंदर hydrogen ions release करने की tendency होती है. तो when these acids are treated with metals, hydrogen ions are released out, which form hydrogen gas here in this reaction. So this is a kind of displacement reaction in which acids combine with metal to give salt plus hydrogen gas. So if you need to write equation here with zinc for zinc metal and hydrochloric acid or sulfuric acid, भी मैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड के लिए लिख रही हूँ. वी कैन ऑल्सो राइट फॉर सल्फ्यूरिक एसिड एज वेल. सॉल्ट जो बनेगा आपके पास, देखो बेटा यहाँ पर आपको करना क्या होता है, हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करना है. तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होता है, व्हेन अ मोर रिएक्टिव एलिमेंट डिस्प्लेसेस अ लेस रिएक्टिव एलिमेंट, तो वो खुद उसकी जगह पे आ जाएगा. तो सीएल के साथ जिंक आपने लगा देना है, जेड एन
Cl, अब वैलेंसी हाइड्रोजन की वन होती है, बट वैलेंसी ऑफ जिंक आयन इज टू, तो अब क्लोरीन एज वैलेंसी वन, तो फॉर्मूला वुड बी ZnCl2 एंड प्लस हाइड्रोजन गैस विल बी इवॉल्व्ड आउट, फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोजन गैस इज H2. Now to balance this reaction, because two hydrogen and two chlorine atoms are there, so we need to write two here. ठीक है, तो similar equation can also be written for sulfuric acid, zinc plus H2SO4. Actually here in this zoom option ना piping में हम जो subscript superscript की option नहीं है, that is why I'm writing in this format. So zinc plus sulfuric acid, Zn SO4, obviously आपने यहाँ से H2 हटा देना है, जितने भी हाइड्रोजन है यू हैव टू रिमूव दैट इन द फॉर्म ऑफ H2, और जिंक यहाँ साथ में आ जाएगा, तो जिंक सल्फेट विल बी फॉर्म प्लस हाइड्रोजन गैस विल बी इवॉल्व आउट. ओके, तो दिस रिएक्शन कैन बी रिटन फॉर द अबव एक्टिविटी, जिंक प्लस H2SO4 गिविंग जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन गैस. तो एवरी मेटल इफ इट इज मोर रिएक्टिव देन हाइड्रोजन, जो हम कुछ मेटल्स जैसे कॉपर सिल्वर मर्करी गोल्ड को छोड़ दें, तो रिमेनिंग मेटल्स रिएक्ट विद एसिड्स, डाइल्यूट एसिड्स टू डिस्प्लेस हाइड्रोजन. ऑल मेटल्स रिएक्ट बट द रिएक्टिविटी इज वेरी डिफरेंट. मीन्स जिंक के साथ तो बहुत मतलब इमिडिएटली हाइड्रोजन के बबल्स आपको दिखने स्टार्ट हो जाते हैं, बट इफ यू टेक सर्टेन लेस रिएक्टिव मेटल तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा रिएक्शन को स्टार्ट होने में, एंड इट विल बी क्वाइट स्लोअर एज वेल. ठीक है, तो रिएक्शन की जो रिएक्टिविटी है वो डिपेंड करती है कौन सा मेटल लिया, बट अदरवाइज मोस्टली ऑल मेटल रिएक्ट विद एसिड्स टू रिलीज हाइड्रोजन गैस इन दिस मैनर. तो जनरल इक्वेशन इज गिवन इन योर बुक, बट इफ इट इज आस्क्ड टू फ्रेम इक्वेशन फॉर पर्टिकुलर मेटल इन प्लेस ऑफ जिंक, अगर मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, सेम रिएक्शन विल बी देयर, बस आपको वैलेंसी सेटिस्फाई करके फॉर्मूला करेक्ट बनाना. तो यू कैन से दैट metals react with acids and displace hydrogen from acids in the form of hydrogen gas, which can be tested by using a burning matchstick or a burning candle by bursting the bubbles formed with the help of soap solution. Because soap solution mein se jo bubbles ab pass honge wo hydrogen gas ke honge. Normally jo bubbles bante hain soap solution mein wo air hoti hai unme. बट अभी हम हाइड्रोजन गैस पास कर रहे हैं सोप सॉल्यूशन में, तो गैस जब रिलीज होगी सॉल्यूशन के अंदर से, तो दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ बबल, बिकॉज सोप सॉल्यूशन विल हेल्प टू फॉर्म बबल्स एंड इट इज इजी टू बर्स्ट दोज बबल्स. क्लियर, तो दैट इज व्हाई वी आर यूजिंग सोप सॉल्यूशन. अब सेम एक्टिविटी कैन बी फॉलोड विद द हेल्प ऑफ बेस इन केस यू कैन से in same activity now we need to use sodium hydroxide in place of acids. Acids ki jagah apne base use karna hai. Theek hai, metal same rakha humne zinc, so same observations will be there in case of sodium hydroxide as well. Okay, so you can say that metals also react with bases to release hydrogen, but difference kya hai, not every metal will react in this manner, only a few metals react with, yahan par aap underline kar sakte ho if you have books with you, such reactions are not possible with all metals. Theek hai, because metals are generally you can say not reactive towards bases. Few metals like zinc ho gaya, lead hai, aur aluminium hai, ye 3-4 metals hain, jo tin hai. You can note down the names of these metals which react with bases: aluminium, lead, tin, zinc, etc. बाकी जो metals हैं वो generally bases के साथ react नहीं करते. जैसे जो more reactive, highly reactive metals हैं ना, sodium, potassium, these magnesium, these metals do not react with bases. क्योंकि उनका अपना ही basic nature होता है. Means जैसे sodium है, easily base बनाता है, तो वो bases बेसिस के साथ ही रिएक्ट नहीं करेंगे. ठीक है, तो जिंक रिएक्ट विद जिंक और लेड और एल्यूमिनियम एंड टिन, दीज आर द मेटल्स विच रिएक्ट विद बेसिस टू रिलीज हाइड्रोजन गैस, बट रिएक्शन में उतनी आपको मतलब
जो रिएक्टिविटी आप देखोगे वो इतनी ज्यादा नहीं होती जितनी एसिड्स के साथ होती है. ठीक है, तो एक ये एग्जांपल हो गया, मतलब प्रॉपर्टी दैट एसिड्स रिएक्ट विद ऑलमोस्ट एवरी मेटल टू डिस्प्लेस हाइड्रोजन गैस. एक्सेप्शंस आप नोट कर सकते हो, कॉपर, सिल्वर, मर्करी, गोल्ड विल नॉट रिएक्ट विद एसिड्स. एंड इन केस ऑफ बेसिस ओनली अ फ्यू मेटल्स रिएक्ट विद बेसिस टू रिलीज हाइड्रोजन गैस. क्लियर. नेक्स्ट एक्टिविटी is how do metal carbonates and metal hydrogen carbonates react with acids. For this I'll be showing you one activity here, so I'm stopping this screen. Just wait. Here I have taken one glass because I do not have tubes at home, and acid or कार्बोनेट्स की रिएक्शन हमने देखनी है. तो एसिड मैं ले रही हूँ यहाँ पे बिकॉज आई हैव वन एसिड इन द फॉर्म ऑफ विनेगर एट होम. आई हैव टेकन, दिस इज विनेगर एज यू कैन चेक हियर, एंड इन दिस विनेगर आई एम एडिंग वन, यू कैन से फ्यू अमाउंट ऑफ बेकिंग सोडा. बेकिंग सोडा होता है बेटा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. तो रिएक्शन हमें हाइड्रोजन कार्बोनेट या कार्बोनेट्स किसी के साथ भी करते हैं, सेम ऑब्जर्वेशंस विल बी देयर. आई एम एडिंग अ पिंच ऑफ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हियर इन दिस एसिड, एंड एज यू कैन सी बबल्स आर फॉर्म्ड. इफ सम साउंड यू कैन हियर, आई एम एडिंग फ्यू मोर, जस्ट वेट. कैन एनीवन टेल, आपको एक एक्चुअली घर में आप खुद करके देखना, एक अच्छी सी साउंड आएगी साथ में. एफर्वेसेंस कहते हैं इसको, दीज बबल्स ऑफ गैस विद सम साउंड जिनको हम जैसे कोल्ड ड्रिंक की बॉटल जब आप ओपन करते हो द गैस इज रिलीज्ड आउट विद सम साउंड. वो साउंड जो होती है दैट साउंड इज नोन एज एफर्वेसेंस. आई विल बी राइटिंग द स्पेलिंग ओवर देयर. Is it like visible to you, and the sound of this evolution of gas? Yes, ma'am. Was audible or not? Sound नहीं visible है. थोड़ी सी ma'am. Actually बहुत थोड़ी sound है. आप घर में करके देख सकते हो. Normally I think vinegar and baking soda is easily available at home. तो आप खुद करके देखना. एक sound just आप cold drink की bottle जब open करते हो sometime gas releases out ना, तो वो ही साउंड आएगी आपको. वो साउंड जो है ना वो एक कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट है कार्बन डाइऑक्साइड गैस का. अब फर्दर अगर आपने और टेस्ट करना है वेदर इट इज अ कार्बन डाइऑक्साइड गैस और नॉट, तो हम इसको लाइम वाटर में पास थ्रू करते हैं, लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, देन दैट टेस्ट इज अ कन्फर्मेटरी टेस्ट फॉर कार्बन डाइऑक्साइड. अदरवाइज ये जो साउंड है एफर्वेसेंस, एक जनरल अगर आपके पास लाइम वाटर नहीं है तो दिस इज ऑल्सो अ कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. Whenever carbon dioxide is released from a solution, it produces effervescence. Effervescence कहते हैं मतलब बहुत fast जो air bubbles के साथ एक हल्की सी sound gas release होने की, जो bul जिनको हम कहते हैं ना बुलबुल ऐसे जब होते हैं तो sound जो होती है, that kind of sound is known as, मतलब that process is known as effervescence formation. Ma'am, please allow me to share screen. Actually, I stopped in between, so. When acids react with metal carbonates or hydrogen carbonates that are bicarbonates, in दोनों में से किसी के भी साथ आप एक्टिविटी कर सकते हो. In this activity, actually both of these chemicals are used. So in this test tube, you have to take certain कोई भी acid आप ले सकते हो. For example, in activity I used vinegar, but in labs we can easily have dilute hydrochloric acid or sulfuric acid, so we can use those acids as well, and some amount of sodium carbonate or sodium hydrogen carbonate, matlab bicarbonate ya carbonate koi bhi matlab it's not necessary ki sodium carbonate hi lena hai, calcium carbonate can also be taken, calcium bicarbonate, magnesium, means kisi bhi metal ka carbonate salt ya bicarbonate salt aap use kar sakte ho. But actually I used baking soda, that is sodium bicarbonate NaHCO3, which is easily available at home as well. Lab mein bhi hota hai hamare paas, so you can use that. Ab is solution mein jo aapko effervescence milengi wo hongi carbon dioxide gas ki, and when that gas is passed through this delivery tube
in a test tube containing lime water. Lime water chemically kya hota hai? Calcium hydroxide solution. Then this calcium hydroxide solution is actually colorless. ठीक है? And when carbon dioxide is passed through this, it turns to milky. And this is a characteristic test of carbon dioxide gas. और reaction क्या होगी इसमें? कोई भी acid जब metal carbonate या metal hydrogen carbonates के साथ react करता है, carbon dioxide is released out with formation of metal salt. Salt कैसे बनाना है आपने? यहाँ से carbonates में से CO2 हटा दोगे, ठीक है? तो मतलब आपने ये carbonate ion separate कर देना है. जो मेटल आयन बचेगा उस मेटल आयन को एसिड के नेगेटिव वाले जो आयंस है एनायंस के साथ कंबाइन कर देना है. मींस एसिड का हाइड्रोजन हटा दो और सॉल्ट का कार्बोनेट आयन हटा दो और बाकी जो बचा सोडियम या कैल्शियम व्हाटएवर कार्बोनेट यू हैव यूज्ड सोडियम को आपने कंबाइन कर देना है क्लोरीन. मतलब जो एसिड लिया अगर आपने सल्फ्यूरिक एसिड लिया तो सोडियम सल्फेट विल बी फॉर्म्ड. इफ यू आर यूजिंग हाइड्रोक्लोरिक एसिड देन सोडियम क्लोराइड विल बी फॉर्म्ड. मींस कैटायन ऑफ सॉल्ट एंड एनायनिक पार्ट ऑफ एसिड यू नीड टू कंबाइन टू फॉर्म दिस सॉल्ट. प्लस यहाँ से जो हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ CO3 है आपको CO2 इवॉल्व करवानी है तो एक ऑक्सीजन बच गया. दैट ऑक्सीजन विल कंबाइन विद दीज टू हाइड्रोजन एटम्स टू फॉर्म वॉटर and CO2 is escaped out in the form of gas. जो आपको effervescence मैं आपको spelling यहाँ लिख देती हूँ. It's a very important term which need to be used here in this activity. So, effervescence. Effervescence का मतलब होता है बुदबुदाहट जो थोड़ी सी sound के साथ जब कोई gas पास होती है एक सॉल्यूशन में से देन इट फॉर्म्स एफर्वेसेंस. जो आप कोल्ड ड्रिंक बॉटल ओपन करने पे भी देख सकते हो दैट इज आल्सो कार्बन डाइऑक्साइड गैस व्हिच रिलीज्ड आउट व्हेन यू रिलीज द प्रेशर ओवर दैट कोल्ड ड्रिंक बॉटल और सोडा वाटर बॉटल व्हाटएवर. तो दिस एक्सक्यूज मी मैम. यस बेटा. मैम वो गैस हाइड्रोजन थी? नो बेटा, दिस कार्बन डाइऑक्साइड. हाइड्रोजन का टेस्ट नहीं है ये एफर्वेसेंस वाला. हाइड्रोजन के केस में बबल्स फॉर्म होते हैं बट साउंड विल नेवर बी हर्ड. साउंड हर्ड होती है कार्बन डाइऑक्साइड के केस में जिसको हम एफर्वेसेंस भी कहते हैं बिकॉज बहुत तेजी से इवॉल्व होती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस. ठीक है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस इज प्रोड्यूस्ड व्हेन एसिड्स आर रिएक्टेड विद कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट सॉल्ट्स. ठीक है? तो रिएक्शन बाइकार्बोनेट के साथ भी ऐसे ही है. आपने यहाँ से पूरा बाइकार्बोनेट आयन हटाना है. सिर्फ मेटल आयन को एसिड के एनायन के साथ कंबाइन करके सॉल्ट बनाना है और यहाँ से एक हाइड्रोजन और एसिड का हाइड्रोजन प्लस एक ऑक्सीजन जो कार्बोनेट आयन से मिल रही है दैट विल फॉर्म वाटर प्लस CO2 इज इवॉल्वड आउट. ओके? तो व्हेनेवर एसिड्स आर ट्रीटेड विद कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट सॉल्ट्स कार्बन डाइऑक्साइड गैस इज रिलीज्ड. ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है. दोनों एक्टिविटीज अबव जो हमने किया एसिड्स व्हेन ट्रीटेड विद मेटल्स देन हाइड्रोजन गैस इज रिलीज्ड बट व्हेन एसिड्स आर ट्रीटेड विद मेटल कार्बोनेट्स और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स देन कार्बन डाइऑक्साइड. मतलब कार्बोनेट्स अगर आप यूज कर रहे हो कहीं पर भी एसिड्स के साथ तो कार्बन डाइऑक्साइड विल ऑलवेज बी रिलीज्ड. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. हाइड्रोजन यहाँ से डिस्प्लेस तो हो रहा है एसिड में से बट क्योंकि या आपके पास ऑक्सीजन अवेलेबल है जो कार्बन कार्बोनेट आयन ने रिलीज किया तो इसलिए हाइड्रोजन गैस यहाँ इवॉल्व नहीं होती. दैट हाइड्रोजन विद कंबाइन विद ऑक्सीजन टू फॉर्म वाटर. तो वाटर रिलीज होगा इन प्लेस ऑफ हाइड्रोजन. गैस जो रिलीज होगी वो कार्बन डाइऑक्साइड. एंड दिस क्वेश्चन इज मेनी टाइम्स आस्क्ड इन एग्जाम इवन इन बोर्ड एग्जाम इन वन मार्क. विच गैस इज रिलीज्ड व्हेन एसिड्स आर ट्रीटेड विद मेटल कार्बोनेट्स और मेटल का हाइड्रोजन कार्बोनेट्स और या फिर मेटल्स सिंपल मेटल्स के साथ. तो बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं बेटा. ओनली मेटल्स इफ यू आर यूजिंग नॉट मेटल कार्बोनेट्स देन हाइड्रोजन इज रिलीज जो हमने अबव फर्स्ट एक्टिविटी देखी थी. एंड इफ यू आर यूजिंग मेटल कार्बोनेट्स और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स जिसको हम बाई कार्बोनेट्स भी कहते हैं देन नॉट CO2 गैस इज ऑब्जर्व नॉट हाइड्रोजन बिकॉज ये हाइड्रोजन जो प्रोड्यूस होगी क्योंकि देखो हाइड्रोजन डिस्प्लेस तो कर रहा है ना यहाँ पर भी बट क्योंकि ऑक्सीजन प्रेजेंट है कार्बोनेट्स के अंदर तो दैट विल कंबाइन टू फॉर्म वाटर. तो यहाँ हाइड्रोजन इवॉल्व नहीं करनी है आपने. क्लियर? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक डिफरेंस है इस इन दोनों रिएक्शंस में. और दूसरी चीज अगर आपको एसिड और बेस में डिस्टिंग्विश करना है देन दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टेस्ट
जो आप हायर क्लासेस तक पढ़ते हो, किसी भी एसिड को डिटेक्ट करना है, मतलब इंडिकेटर से भी बेटर है ये केमिकल रिएक्शंस, कि आप एक एसिड और बेस में डिफरेंस करना है, आपके पास बेकिंग सोडा है, दोनों में ऐड करो। बेकिंग सोडा बींग इटसेल्फ, जो ये कार्बोनेट्स और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स होते हैं ना, ये खुद बेसिक होते हैं नेचर में, तो दे विल नेवर रिएक्ट विद एनी बेस। अभी अगर हम इस बेकिंग सोडा को NaOH में डालते हैं, कुछ भी नहीं होगा, नो रिएक्शन विल टेक प्लेस। तो बेसिस डू नॉट रिएक्ट विद दीज कार्बोनेट्स और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स। तो दिस इज अ बेसिक डिफरेंस बिटवीन एसिड्स एंड बेसिस। अब जो हमने ये कार्बन डाइऑक्साइड को पास किया था लाइम वाटर में, उसका इक्वेशन भी इंपॉर्टेंट आपने करना है। ये लाइम वाटर फॉर्मूला CaOH होल्डवाइज, दैट इज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, रिएक्ट्स विद कार्बन डाइऑक्साइड टू फॉर्म व्हाइट प्रेसिपिटेट। अब एक्चुअली प्रेसिपिटेट को तो सेटल होने में टाइम लगता है, इसलिए ये जब तक इधर मतलब पार्टिकल्स इसके मूविंग कंडीशन में है तो मिल्कीनेस शो करते हैं। तो लाइम वाटर टर्न्स मिल्की ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ इनसॉल्युबल व्हाइट सॉल्ट, दैट इज कैल्शियम कार्बोनेट। ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा, साथ में वाटर बनेगा। नाउ नेक्स्ट इसका जो है लाइक इन दिस रिएक्शन, इफ यू पास कार्बन डाइऑक्साइड इन एक्सेस अमाउंट, देन मिल्कीनेस डिसअपीयर्स। दिस इज द सेकंड रिएक्शन वेयर यू कैन सी ऑन पासिंग एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन, ये जो कैल्शियम कार्बोनेट बना था ऊपर वाली इक्वेशन में, वो और कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस में वाटर से कंबाइन होके एक सॉल्युबल सॉल्ट बना देता है, दैट इज कैल्शियम बाइकार्बोनेट, एंड मिल्कीनेस डिसअपीयर। तो ये दोनों इक्वेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इस तरह से पूछी जाती है, व्हाट हैपेंस व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड इज पास थ्रू लाइम वाटर, तब आपने सिर्फ एक सिंगल इक्वेशन देनी है। एंड इफ इट इज आस्क्ड व्हाट हैपेंस व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड इज पास्ड थ्रू लाइम वाटर इन एक्सेस अमाउंट, तो एक्सेस अमाउंट के लिए आपको दोनों लिखनी है। ठीक है, अब अदरवाइज इफ इट इज आस्क्ड हाउ विल यू चेक दैट गैस रिलीज्ड इन अ पर्टिकुलर रिएक्शन इज कार्बन डाइऑक्साइड, तब आपको पूरा दोनों टेस्ट मतलब दोनों स्टेप्स देने हैं, कि व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड इज पास्ड इन लिमिटेड अमाउंट देन लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, बट व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड इज पास्ड इन एक्सेस अमाउंट देन मिल्कीनेस डिसअपीयर, मतलब लाइम वाटर वापस कलरलेस जैसा वो पहले था वैसे हो जाएगा। तो यहाँ मिल्कीनेस डिसअपीयर हो जाएगी, ठीक है, इन दिस रिएक्शन। बिकॉज रीजन क्या है क्यों डिसअपीयर हो गई, रीजन इज दैट कि सोल्यूबल सॉल्ट जो बन गया वो डिजोल्व हो जाएगा वाटर में, एंड नो कलर विल बी अपीयर्ड, बिकॉज कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट दोनों व्हाइट कलर के सॉल्ट होते हैं। तो अगर वो सोल्यूबल है तो कोई कलर नहीं आएगा, मतलब मिल्कीनेस नहीं रहेगी, बट अगर वो इनसॉल्युबल है तो मिल्कीनेस अपीयर होगी। तो ऊपर वाली इक्वेशन में बेटा व्हाइट सॉल्ट जो बना था दैट इज इनसॉल्युबल कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, तो इसलिए आपको मिल्कीनेस ऑब्जर्व हो रही है वहां पे। तो हियर इन दिस रिएक्शन यू कैन से इन प्लेस ऑफ व्हाइट प्रेसिपिटेट यू कैन ऑल्सो राइट, आपको जो ऑब्जर्वेशन यहाँ पे मिलेगी, लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, ठीक है, मिल्की अपियरेंस। क्लियर हो गया ये कैल्शियम कार्बोनेट का टेस्ट, सॉरी कार्बन का टेस्ट। इट कैन बी टेस्टेड बाय यूजिंग लाइम वाटर व्हिच इज अ कलरलेस सॉल्यूशन ऑफ क्विक लाइम इन वाटर, मतलब स्लेक्ड लाइम को वाटर में डिसॉल्व किया हुआ है और उसका एक क्लियर सॉल्यूशन फिल्टर करके बना लेते हैं, और इस क्लियर ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन में व्हेन वी पास CO2 गैस देन व्हाइट प्रेसिपिटेट की जगह आप बेटर है व्हाइट कलर इनसॉल्युबल सॉलिड इज फॉर्म्ड व्हिच प्रोवाइड्स अ मिल्की अपीयरेंस टू दैट लाइम वाटर। तो मिल्की लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, दैट शोज द प्रेजेंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। नाउ आई एम गोइंग टू दैट इक्वेशन, ब्रिग आस्क दैट एंड आई फॉरगॉट एक्चुअली, व्हेन मेटल्स रिएक्ट विद बेसिस, फ्यू मेटल्स आउट ऑफ दैट ओनली जिंक इज देयर इन योर सिलेबस, so when zinc reacts with sodium hydroxide hydrogen is released, aur hydrogen release karne ke baad actually oxygen bhi hai hamare paas yahan pe, to yahan par kya ho raha hai, ek complex ion banta hai jo zinc aur oxygen ke combination se, jisko hum kehte hain zincate ion, jaise apne potassium permanganate ion kiya, carbonate kiya, ye hote hai na jisme oxygen ke sath anions bante hain, to ye bhi ek type ka aisa hi anion hai जो ऑक्सीजन और जिंक का कॉम्बिनेशन से बनता है। तो दिस इज कॉल्ड जिंकेट आयन। जिंकेट आयन का फॉर्मूला होता है ZnO2 2 नेगेटिव,
तो टू नेगेटिव चार्ज को सेटिस्फाई करने के लिए यहाँ पे दो सोडियम आयन्स यूज होते हैं. तो दिस कंपाउंड इज नेम्ड एज सोडियम जिंकेट. एंड इफ यू वॉन्ट टू राइट जिंकेट आयन वॉट इज दैट, तो दिस इज ZnO2 और चार्ज इस पे टू नेगेटिव है. ठीक है, टू नेगेटिव चार्ज ZnO2 फॉर्मूला है. तो दिस आयन इज नोन एज जिंकेट आयन. इसे कार्बोनेट है, कार्बन और ऑक्सीजन का, ऐसे जिंक और ऑक्सीजन का जो एनायन है दैट इज जिंकेट आयन. तो जिंकेट आयन इज फॉर्मड एंड दैट कंबाइंस विद सोडियम जो कैटायंस यहां पे प्रेजेंट है सॉल्यूशन में. एंड दिस सॉल्ट इज नेम्ड एज सोडियम जिंकेट प्लस हाइड्रोजन. इन केस ऑफ एल्यूमिनियम इफ यू वांट टू राइट रिएक्शन, वैसे यहां पर है नहीं आपकी बुक में तो, बट अगर समवेयर इफ यू फाइंड एल्यूमिनियम जब रिएक्ट करता है NaOH के साथ तो सोडियम एल्यूमिनेट फॉर्म होता है. एल्यूमिनेट इज अगेन दैट काइंड ऑफ आयन व्हिच इज फॉर्मड बाय एल्यूमिनियम एंड ऑक्सीजन और उसका फॉर्मूला है NaAlO2. दिस इज एल्यूमिनेट आयन होता है AlO2 वन नेगेटिव चार्ज वाला. जिंकेट पे टू नेगेटिव चार्ज है ना, एल्यूमिनेट आयन हैज जस्ट वन नेगेटिव चार्ज. तो दिस कंबाइन विद ओनली वन सोडियम आयन. तो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ सोडियम एल्यूमिनेट प्लस हाइड्रोजन गैस इज इवॉल्व्ड ऑब्वियसली. ठीक है, तो इन दिस वे दिस रिएक्शन टेक्स प्लेस. और ये जो कंपाउंड का नेम इफ यू वॉन्ट टू राइट, दिस इज सोडियम एल्यूमिनेट. बट दिस रिएक्शन इज नॉट देयर इन योर बुक, तो एग्जाम में नहीं आएगी आपको. जस्ट आपके रेफरेंस के लिए बता रही हूँ. अगर हम पूछेंगे रिएक्शन तो जिंकेट वाली ही होगी. ठीक है, सोडियम एल्यूमिनेट इज फॉर्मड व्हेन एल्यूमिनियम इज ट्रीटेड विद NaOH. तो ओनली अ फ्यू मेटल्स रिएक्ट विद बेसिस, जिंक एल्यूमिनियम लेड एंड टिन. ओके, एंड दीज काइंड ऑफ कॉम्प्लेक्स सॉल्ट्स आर फॉर्मड. बनेंगे तो सॉल्ट ही बेटा, चाहे एसिड या बेस कुछ भी मेटल्स के साथ रिएक्ट कर रहा है तो सॉल्ट एंड हाइड्रोजन इज द ओनली फॉर्मेशन. बट यहाँ जो सॉल्ट हैं ये थोड़े से कॉम्प्लेक्स हैं क्योंकि ये पहले खुद मेटल ऑक्सीजन के साथ लिंक होके अपना एनायन बनाएगा जिसको हम ऑक्सो एनायंस कहते हैं एक्चुअली, जो ऑक्सीजन के साथ आयंस बनते हैं उसके बाद वो कैटायंस के साथ कंबाइन होंगे. इट इज क्लियर नाउ ड्रिग इक्वेशन.